प्रॉब्लम होता मेरा है? प्रॉब्लम है काफ़ी सालों से, 3-4 साल से, 5 साल से। मैं नास इधर वो थोड़ा मटन लगा, क्योंकि वो बहुत तकलीफ, सांस का बहुत तकलीफ है, सोने में बहुत ही खर्राटा आता है। खर्राटा इतना ज़्यादा, पास वाला सोने में बहुत तकलीफ होता है। बस इसीलिए आपका पास आया, न्यूज़ में देख के। और रिजल्ट, सांस लेने में भी दिक्कत रहता है? सांस लेने में भी दिक्कत होता है। सोने का टाइम मेरे को याद नहीं था, कभी कभी सांस नहीं ले पाता है, वो खड़ा होकर बैठना पड़ता है। और अभी जैसे मुंह बंद करके नाक में भी नहीं, ब्लॉकेज 24 घंटा बंद रहता है। बंद रहता है, क्योंकि नाक में हमने देखा आपका हड्डी टेढ़ा है, मांस बढ़े हुए